हशाशीन बलाद शाम में फिरका की जैली शाख नजहबी तंजीम थी जिसकी सरबराही हसन बिन सबाह के हाथों में थी 1100 सौ ईस्वी से लेकर 1300 में मंगोलों के हाथों शिकस्त तक तकरीबन दो सदियों तक इस तंजीम ने मिस्र, शाम इराक और ईरान के अशराफिया पर अपने खौफ का सिक्का जमाए रखा हशाशिन का कयाम एक हजार अड़तालीस सन ईस्वी में अमल में लाया गया ये वही दौर है जब बगदाद में अब्बासियों की खिलाफत कायम थी मिस्र में इस्माइली शिया की दौलत फातमिया का सिक्का चलता था दौलत फातिमी में निज़ाम पर इस्माइली फ़िरके में इख्तलाफ पैदा हुए तो मगरबी सरहद पर मौजूद इस्माइलियों का धड़ा अबू मंसूर नासिर की सरबराही में खिलाफत से जुदा हुआ और यूं इस्माइली फ़िरके की कोख से एक नए फिरके नसीरी इस्माइली ने जन्म लिया नसीरी फिरके के मानने वालों ने अकलियत में होने के बावजूद अपने शिद्दत पसंद ख्याल रखने की वजह से मुखालफिन को वर्ते दहशत में रखे रखा 1130 से 1151 तक हशाशून ने शुमाली शाम के पहाड़ी इलाकों में अपने पंजे मजबूती से गाड़े हशाशून के दहशत गर्दो का बसेरा हमेशा पहाड़ों में ही होता था पहाड़ों के ऊपर बने मज़बूत कलों में इनका गुजर बसर था जहाँ इनकी बुनियादी तालीमो तरबियत और जहन साजी की जाती थी शाम के शहर मसिया की वादी आसी में अशासून का दारुल हुकूमत कायम था जो शाम में कायम सलीबी हुकूमतों के नजदीक था मुसलमान और खसूस तौर पर सुनियों के खिलाफ सलीबियों की लड़ाइयों में अशासून सलीबियों की मुआवनत करते थे ग्यारह सौ सैतालीस ऐसी ग्यारह सौ उनचास तक जर्मनी के बादशाह कोनाड सोम और फ्रांस के शहनशाह लोइस हफ्तम की सरबराही में सलीबी अफवाज ने मुसलमानों के खिलाफ दूसरी सलीबी लड़ाई का आगाज किया ब्लादिशाम में अदीसा के मकाम पर जो आज अरफा के नाम से तुर्की का शहर है में सलीबियों और मुसलमानों के खिलाफ गुमसान की जंग लड़ी गई। इस जंग में मुसलमान अफवाज की सरबराही नूरुद्दीन जंगी कर रहे थे इस जंग में हशाशून ने सलीबियों की मदद की और मुसलमान जर्नैलों पर हमले किए जंग के बाद पहली बार यूरोप भी हशाशून से आशना हुआ यूरोप की तारीख में हशाशून के इस वक्त के सरबरा रशीदुद्दीन सेनान को पहाड़ के बूढ़े शख्स के नाम से याद किया गया ईरान में बहरे कजवीन के जुनूब में वादिल मौत में हशासून का सबसे मजबूत कला मौजूद था यहाँ पर हशासून के पेशवा रशीदीन सैनान मुकीम थे इसी कले में सबसे ज्यादा और खतरनाक छापा मार कार्रवाई की मनसूबा बंदी होती थी बुलंद पहाड़ों में पत्थरों और लकड़ियों से बने इन मजबूत कलों का दिफा नाकाबले तस्खीर रहता था 1300 सौ ईस्वी में हशाशीन को उरूज हासिल हुआ तो उनकी जड़े मिस्र शाम यमन जुनूबी इराक जनूब मगरबी ईरान और अफगानिस्तान तक फैल गई ये हमेशा दुश्मन की नजरों से ओझल और एक दूसरे से अलग थलग रहते थे अब आपको बताते हैं हशासन की तरबियत कैसे होती थी वो हमले की मनसूबा बंदी कैसे करते थे उनका तरीके वारदात क्या होता था और कौन सी बड़ी शख्सियात उन हमलों का निशाना बनी का खात्मा कैसे हुआ और ये आज भी मौजूद है मुखालफिन की जानब ऐसी उन्हें अलहशाशून या हशाशून का नाम दिया गया क्योंकि वारदात से कबल उन कारिंदों को चर्च पिलाई जाती थी और उसके बाद ये सियासी शख्सियात हमला आवर होते थे उनके पास कोई मज़बूत फौजी ताकत मौजूद नहीं थी मगर खुफिया मालूम और दुश्मनों तक नज़दीक पहुँचने का हुनर ये बखूबी जानते थे तीन से दस अरकान की टीम की शक्ल में हदफ को निशाना बनाने के मिशन पर निकलते थे उनके पास हमेशा खंजर मौजूद रहता था ये रात की तारीकी में उस वक्त हमला आवर होते थे जब उनका हदफ बनने वाला शख्स नमाज या जरूरत के लिए घर ऐसी बाहर निकलता था उन्हें फिदाई भी कहा जाता था क्योंकि हदफ को निशाना बनाने के बाद अगर ये फरार में कामयाब न होते तो ये हमेशा सख्त मौत मारे जाते थे ये खुदकश कमांडो गदागर, दरवेश या फ़कीर की सूरत में घाट लगाते और रेकी करते थे जैसे ही उनको मुनासिब मौका मिलता था ये हदफ पर हमला आवर होकर उसे ठिकाना लगाते थे आवाम में खौफ हरास फैलाने के लिए हशाशून अक्सर रश वाली जगह में अपने हदफ को निशाना बनाते थे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक उनकी वहशत फैल सके एक हजार बानवे में हशाशून ने खिलाफत अब्बासिया के ताकतवर वजीर निजामुल मुल्क को बगदाद में कत्ल किया मूसल के अतालीक मौदूत ईशा की नमाज के बाद हशाशून की जानब से कत्ल किए गए हशासून ने सलाहुद्दीन अयूबी पर भी कई हमले किए जो कामयाब साबित न हो सके ग्यारह सौ पचहत्तर में हशासून के ग्यारह कारिंदों ने सलाहुद्दीन अयूबी पर हमले की कोशिश की मगर कामयाब न हो सके ग्यारह सौ छिहत्तर में चार कारिंदे सलाहुद्दीन अयूबी तक पहुंचने में कामयाब हुए हमलावर ने उन पर वार किया मगर जर्रे पर लगने की वजह से सलाहुद्दीन एयूबी को चोट नहीं आई सलाहुद्दीन अयूबी ने हषाशून के खिलाफ एलान जहाद किया और मस्याफ में कई रोज तक उनके कला का मुहासरा किया मगर फिर ये मुहासरा नामालूम वजुहत पर ख़त्म किया गया शहजादों और वज़रा को धमकाने के लिए कभी कभार ये रात को उनके खेमों में जाकर उनके तकिया के नीचे खंजर रखकर गायब हो जाते थे उनका मकसद होता था कि आप तक पहुंचना हमारे लिए कितना आसान है सुल्तान वजरा और शहजादों के कत्ल की सैकड़ों मालूम और नामालूम बरदाते हशाशून ने की इसके अलावा ये किराए पर भी अपनी खिदमात सर अंजाम देते थे हशाश्यून ने यूशलम के बादशाह कोनाट को ताजपोशी के दो दिन बाद कत्ल कर दिया था तारीखी शवाहिद के मुताबिक इंग्लैंड के रिचर्ड वन ने उन्हें कत्ल करने का टास्क हशाश्यून को सौंपा था खिलाफत उस्मानिया, उमानिया और फातिमी सल्तनतों को तख्तो ताराज करने वाले मंगोलों ने हशाशिन को भी नहीं हलाकू खान ने हशाशीन के यके बाद दिगरे हर कला तबाह किया 1256 में हशाशीन का सबसे मजबूत समझा जाने वाला अलमोद कला भी मंगोल गोला बारूद के सामने टिक न सका मंगोलों ने हशाशिन के पेशवा रक्नुद्दीन खोरशाह को गिरफ्तार करके कले की दीवारों से बांधा और आखिर में संदूक में बंद करके उन्हें मारा ताकि उनका खून जमीन पर ना लग सके पेशवा की हलाकत के बाद शाम के कई कले महफूज रहे जहां पर ममलूक सुल्तान बेबरस ने उन पर धावा बोला जहां से वो भागने में कामयाब हुए अशाशून का खात्मा तो हो गया मगर नसीरी इस्माइली फिरका आज तक मौजूद है और आजकल प्रिंस करीम अजहबी